ଆମର ରଣପୁରର ଗଡ଼ଜାତୀୟ ଇଷ୍ଟ ଦେବୀ ଖିଲାମୁଣ୍ଡା ଠାକୁରାଣୀ ଆଜ୍ଞା, ଏବଂ ରଜାଙ୍କର ଇଷ୍ଟ ଦେବୀ ଷୋଳକୋଶର ବିଖ୍ୟାତ ଠାକୁରାଣୀ, ଏବଂ ଖିଲାମୁଣ୍ଡା ଠାକୁରାଣୀ ଭାରି ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଠାକୁରାଣୀ। ଖିଲାମୁଣ୍ଡା ଠାକୁରାଣୀ ଭାରି ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଠାକୁରାଣୀ, ବହୁତ ବହୁତ ଲୋକ ବହୁତ ଆଡ଼େ ମନସ୍କାମନା ପାଇଁ ଆସନ୍ତି, ମନସ୍କାମନା ବି ମା ପୂର୍ଣ୍ଣ କରନ୍ତି। ମୁଁ ବି ପୂଜକ ଠାକୁରାଣୀଙ୍କ ରଜାଙ୍କର ବର୍ତ୍ତମାନ ପୂଜକ, ଷୋଳ ଦିନ ପୂଜକ ଠାକୁରାଣୀ ଖିଲାମୁଣ୍ଡାଙ୍କର, ଷୋଳ ଦିନ ବି ମା ଏଠିକି ଆସନ୍ତି ଷୋଳ ପୂଜା ପାଇବା ପାଇଁ। ମୁଁ ଷୋଳ ଦିନ ରଜାଙ୍କର ପୁରୋହିତ, ରଜାଙ୍କର ଷୋଳ ଦିନ ପାଇଁ ପୂଜକ, ମା ଆମର ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ଠାକୁରାଣୀ। ଆଜି ଆମେ ରଣପୁରର ବୁଲିବା, ଯେଉଁ ଆମର ଅଛି ରଣପୁରର ରାଜବାଟୀଟା ଦେଖିବା, ରାଜବାଟୀର ବର୍ତ୍ତମାନ ଅବସ୍ଥା କେମିତି କ'ଣ ଅଛି, ଆଉ ତାର ଇତିହାସ ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣିବା। ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସକାଳ ଟାଇମଟା ପୁରା ରୋଡ଼ ଖାଲି ଖାଲି ଅଛି, ଆଉ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ଏପଟେ ଆମର ହେଉଛି ରଣପୁରର ସବୁ ପାହାଡ଼ ଗୁଡ଼ା ସବୁ ଅଛି, ଆଉ ଦି ସାଇଡ଼ରେ ଗଛ ଅଛି, ପୁରା ଗ୍ରୀନେରୀ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛି, ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ପବନ ବି ହେଉଛି, ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗୁଛି। ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ରଣପୁର ବଜାରଟା, ବଜାରଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ମାନେ ଟିକେ ଗହଳି ଏତେ ହେଇନି ସକାଳ ଟାଇମଟା, ଧୀରେ ଧୀରେ 9 ଟାଇମ୍ ପରେ ସବୁ ଦୋକାନ ବଜାର ଏତେ ପୁରା ଖୋଲିଯିବ, ମାର୍କେଟ ପୁରା ଗହଳି ହେଇଯିବ। ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ରଣପୁର ମାର୍କେଟରେ ମାନେ ଭିତରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠି ପଳେଇ ଆସିଛେ, ଏଠୁ ଆମେ ଦେଖିବା ରାଜବାଟୀ ଯିବାକୁ ରାସ୍ତାଟା କେଉଁ ପଟେ। ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ଆମର ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିରଟା ଆସିଲା ହେରି, ଏଠି ଆମର ଦେଖାଗଲାଣି ଏଠି ରାଜବାଟୀଟା, ରାଜବାଟୀଟା ଏଠି ଦେଖାଗଲାଣି, କିନ୍ତୁ ଦେଖିବା ଭିତରକୁ ଯିବାକୁ ପଟେ। ଆଚ୍ଛା, ଏଠି ବାଟ ମିଳିଗଲା ଏଇ ରାଜବାଟୀରେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଏଠୁ ଆଗେ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଏଇଟା ହେଉଛି ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିରଟା, ଆଉ ଏଠି ଅଛି ରାଜବାଟୀଟା। ତ ଏପଟ ସାଇଡ଼୍ ଏଠି ବୁଲେଇକି ମୋତେ ଲାଗିଲା ଏଇ ରାସ୍ତା ଦେଇକି ଆମେ ଯିବା ଭିତରକୁ ଯିବା। ହଁ, ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଆସିଗଲା ରଣପୁର ରାଜବାଟୀଟା, ଆଉ ବହୁତ ପୁରୁଣା ଘର ଦେଖାହେଉଛି। ଦେଖିବା ଯିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠୁ ଯିବା ରାଜବାଡ଼ି ଭିତରୁ ଯେ ଦେଖିବା କ'ଣ କେମିତି ତାର ଅଛି। ନମସ୍କାର ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ। ମୁଁ ମାନସ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏକ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ସହିତ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ବନ୍ଧୁମାନେ, ଗଡ଼ଜାତ ସମୟରେ ଆମ ନୟାଗଡ଼, ଖଣ୍ଡପଡ଼ା, ବଡ଼ମ୍ବା ଏଇସବୁ ଏରିଆ ଯେତେ ଥିଲା ରାଜବାଟୀ, ସେଇଥିରୁ ଅନ୍ୟତମ ହେଉଛି ଆମର ନୟାଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର ରଣପୁର ଅଞ୍ଚଳରେ ଅଛି ଯେଉଁ ଏଇ ରାଜବାଟୀଟା। ତ ଆଜି ମୁଁ ଏଇ ରାଜବାଟୀ ପାଖକୁ ଆସିଛି, ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବେ ମୋ ପଛରେ ଯେଉଁ ଅଛି ଏଇଟା ହେଉଛି ରାଜବାଟୀ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯିବା ରାଜବାଟୀ ଭିତରକୁ, ଆଉ ରାଜବାଟୀ ଭିତରକୁ ଗଲେ ଦେଖିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ ଯେଉଁ ରଣପୁରର ରାଜବାଟୀର ଅବସ୍ଥା ବର୍ତ୍ତମାନ କେମିତି ଅଛି, ଆଉ ଭିତରକୁ ଯିବା ତାପରେ ପ୍ରଥମେ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ଭିତରର କିଛି ଭ୍ୟୁ ଦେଖାଇବି, ତାପରେ ଆମେ ଜାଣିବା ଏଇ ଯେଉଁ ରଣପୁର ରାଜବାଟୀ ତାର ଇତିହାସ ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣିବା। ସୋ ଚାଲ ଡେରି କରିବାନି, ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିବା ଆମେ ରାଜବାଟୀ ଭିତରକୁ। ଆପଣ ଦେଖିବେ ଏଇ ଯେଉଁ ପାଚେରୀଟା ଅଛି, ଏ ପାଚେରୀ ବାହାର ପଟେ ଆମର ହେଉଛି ରଣପୁର ବଜାରଟା, ଆଉ ଏ ବଜାର ସାଇଡ଼୍ରେ ଆପଣ ଦେଖିବେ ଏଠି ଆମର ଅଛି ଗୋଟେ ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର। ଆଉ ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିର ଆମେ ଯିବା ପର ଭିଡ଼ିଓରେ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇବି ଜଗନ୍ନାଥ ମନ୍ଦିରଟା ଦେଖାଇବି। ତ ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ରଣପୁରର ରାଜବାଟୀଟା, ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ରାଜବାଟୀର ଏଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ବହୁତ ପୁରୁଣା ହେଇଗଲାଣି। ସୋ ଏଇଟା ଦେଖିବା ଭିତରକୁ ଗଲା ପରେ ତା'ର ଇତିହାସ ବିଷୟରେ ପ୍ରଥମେ ପଚାରିକି ବୁଝିବା, ତାପରେ ମୁଁ କହିପାରିବି ଏଇଟା କେତେ ବର୍ଷର ରାଜବାଟୀଟା ହେବ। ଆଉ ଦେଖନ୍ତୁ ପୁରୁଣା କେତେ ଏ ରାଜବାଟୀ, ତା ବାହାରେ ଦେଖନ୍ତୁ କେମିତି କାରୁକାର୍ଯ୍ୟ ହେଇଥିଲା, ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖନ୍ତୁ ମାନେ ପୁରୁଣା କାଳିଆ ସେ ଘର ମାନେ ରାଜା ମହାରାଜା ଟାଇପ୍ର ଘର, ସେ ମାନେ କେମିତି ମାନେ ତା'ର ଦେଖନ୍ତୁ ଆଗରେ ହାତୀ ଅଛି, ଆଉ ରାଜା ମାନେ ଘୋଡ଼ା ଉପରେ ବସିକି ମାନେ ସେଇ ଯେଉଁ ସବୁ କଳାକୃତି ହେଇଛି, ଦେଖନ୍ତୁ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛି। ଯିବା ଟିକେ ମାନେ ପାଖକୁ ଯାଇକି ସେଇ ଭ୍ୟୁଟା ଦେଖିବା ଟିକେ। ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ମାନେ ତ ରାଜବାଟୀରେ ବର୍ତ୍ତମାନ କିଛି ଲାଗୁଛି ମାନେ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ ହେଇପାରିନି, ଯେଉଁଥିପାଇଁ ରାଜବାଟୀ ବର୍ତ୍ତମାନ ବହୁତ ମାନେ ପୁରୁଣା ଅବସ୍ଥାରେ ପଡ଼ିଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖନ୍ତୁ ବାଉଁଶ ଲାଗିଛି, ବହୁତ ଲାଗିଛି ରାଜବାଟୀରେ କିଛି ମାନେ କାମ ଚାଲିଛି, ରିକନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ୍ କାମ କିଛି ହେଉଛି ବୋଧେ। ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିବା ଆମେ ରାଜବାଟୀ ଭିତରକୁ, ଯିବା ଭିତର ଯାଇକି ପ୍ରଥମେ ଦେଖିବା କ'ଣ କେମିତି ଅବସ୍ଥା ଅଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଘର ପୁରା ଭାଙ୍ଗି ଭୁଙ୍ଗି ଯାଇଛି, ଆଉ ଏଠା ଆକ୍ଚୁଆଲି ମାନେ ଏତେ ବର୍ଷ ପୁରୁଣା ରାଜବାଟୀଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ଧୀରେ ଧୀରେ ବହୁତ କିଛି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଇଛି। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର ହେଉଛି ଏପଟେ ଆମେ ଯିବା ରାଜବାଟୀ ଭିତରକୁ, ଯିବା ଦେଖିବା କ'ଣ କେମିତି ଅଛି ଅବସ୍ଥା।
आ वर्तमान एटा होची हमर राजबाटी भितर दृश्यटा बहुत माने घर सब पुराना हो गलानी भांगी भुंगी भी जाई रणपुर राजबाटी भितर वर्तमान मासेची एटा जो आपण देखछन्थे ए घरटा एटा एक्चुअली थला राजा उसला आउ यांकर सामने रे एथि अछि हमर थला एटा थला हमर असली राणी को उसला वर्तमान तो बहुत पुराना है के वर्ष भी आम एक्जाक्ट कहटा से मैंने ठीक हम कि नहीं भावुँ तो बर्तमान देखते घर टा तो मैंने टे मैंने बर्तन भग्न अवस्था अच्छी मैंने बहुत वर्ष हो गाँ तो मैंने जदि किसी मैंने मेन्टेन कर रखाई था तो मैंने यार सौंदर्य भी था कि बर्तमान भांगी जाइए आमर ये जो अच्छी यहाँ कौन राणी महल तो राणी महल पछपटे यहाँ एक्चुअली थिला माने एठाकर बुद्धिला से कहते एपटे पछे आमर गेस्ट हाउस था राजा जो मैंने अतिथि हाउस थे तो एपटे मैंने गेस्ट हाउस सेपटे रोते तो बर्तमान एपटे मैंने तो किसी मैंने सब ना कि मानने भांगी भुंगा जापट देखु बर्तमान ये जो राणी जो महल अच्छी बर्तमान देखते मैंने भांगी जाइए कितु से ही समय आपठ अनुमान करेंगे तो से समय के कलाकृति था राजा महाराजा मान आर्ट प्रति के मानने तत्परता था यू बर्तमान ये घर देखला जमापड़ी रणपुर राजबाटी आम जो अच्छी राणी महल अच्छी से देखते यहाँ हूँ राणी महल आमने ये जो अच्छी घरटा यहाँ हूँ राजा उवास था आई तो राणी उवास ये देखते मैंने बर्तमान भितर अल्प देखो बेस भितर जाइन कारण डर लगे कि जंतु जंतु न बाहर जातु तो ये आमर देखो घर मानने के घर आई काल मानने कलाकृति भी अच्छी आम छात देखते काठ पूरा उदू कहते ओरा से लगी आपटे पूरा भांगी भांगी जा तो मानने आम तो आम मैं देखते गु चढ़ मैंने घर उपरू पड़ा तापर आप अनुमान करूँ ये केत वर्षर राजबाटी हम देखिए टी भर की जीवा कौन अच्छी बाबर भितर तो पूरा सब भांगी भांगी पड़ी सब अवस्था नहीं किसी आउ टे देखिया भितर पूरा भांगी जाइए पूरा राजबाटी आजबाटी देखो राणी महल रु सेपटे राजा उवास से जो भ्यूटा देखु एपट देखा एपट कौन अच्छी एपटे बर्तमान भी सब भांगी जाइए बर्तमान सेपट लगुच बोधे गेस्ट हाउस अच्छे जो राजा से भांगी जाइए बर्तमान आउ सब भांगिकी मैंने डर लगुच बर्तमान कि जंतु जंता न बाहर जातु तीन टा घर था गोटे जोड़े तीन टा एक्चुअली जो राणी वास आठ तीन टा मत कबाड़ था मैंने भितर जा तीन टा दर था गोटे ये गोटे आपटे गोटे ये तो आम राजबाटीटा ये एक्चुअली 1724 मसीह यार मानने स्थापन होता आउ से समय जो राजा थे बनमाली नरेन्द्र एक्चुअली से समय तर पुरी राजा सहित गजपति राजा सहित युद्ध होता आउ से युद्ध से एक्चुअली परास्त होते तो देहांत पर गजपति राजा जो पुरीर आमर रणपुर ये राजबाटी दीर्घ 7 वर्ष धरी शासन करते 7 वर्ष धरी बहुत अत्याचार करते आ से समय राजा जो पुओ थे नारायण नरेन्द्र सी भी बहुत चेष्टा करते बहुत युद्ध करते परास्त करवाई तो शेष सी भी परास्त होते कि 7 वर्ष दीर्घ शासन कलापर पूरी आम जो गजपति राजा से समय 7 वर्ष पर से राजा परास्त होते नारायण नरेन्द्र जी अच्छा सी आई से समय परास्त करते आई जो विजय मुख्य भूमिका था ये राजबाटी परिसर में ये अच्छा माँ खिलामुंडा सो बर्तमान आम जा माँ खिलामुंडा दर्शन करवा आउ यार किसी इतिहास विषय कि जानवा बर्तमान आम प्रथम माँ खिलामुंडा दर्शन करवा आउपर माँ को विषय बहुत कि तथ्य यू हासिल करवा पूजारी भाई को पचारिक भाई कह मैंने माँ मैंने आविर्भाव के हाँ आमर रणपुर गड़जात इष्टदेवी खिलामुंडा ठाकुरानी आज्ञा रजा इष्टदेवी षोलकोशर विख्यात ठाकुरानी एवं खिलामुंडा ठाकुरानी भारी प्रत्यक्ष ठाकुरानी खिलामुंडा ठाकुरानी भारी प्रत्यक्ष ठाकुरानी बहुत बहुत लोक बहुत आड़ मनस्कामना आसती मनस्कामना भी माँ पूर्ण करती मुँह भी पूजक ठाकुरानी रजा घर बर्तन पूजक 16 दिन पूजक ठाकुरानी खिलामुंडा घर 16 दिन भी माँ ठीक आसती 16 पूजा भावे मुझे 16 दिन रजा घर पूरे तो रजा 16 दिन पूजक माँ मोर
प्रत्यक्ष ठाकुराणी आमर रणपुर गजपति सहित युद्ध लगी तेणु रणपुर राजा साहेब जो युद्ध लगी रणपुर राजा साहेब युद्ध से हारी जाते हारी जा अश्वरे घोड़ा साहाज्यरे से बन को पड़ाई थे बन में गोटे वृक्ष से निद्रा आसी जाता से निद्रा आसीजारूपर कौन करते ना गोटे निद्रे गोटे बुढ़ीटी आसला रजा बस कि गचरे वृक्ष बस कादुं बुढ़ीटी आसिले बुढ़ीटी आसी पचारे बाप तु ये कहीं शु कहीं निद्रा होती ना मो मन खराब पड़ी आंगल को ना कौन मन खराब कौपाई ना रणपुर मु रजा पूरी गजपति सहित युद्ध लगी युद्ध बर्तन हारिगली तेणु बर्तन मैं जंगल को पड़ी आ तु गोटे आश्चर्य जिनस देखु जदि गोटे आश्चर्य जिनस देखु से आश्चर्य जिनस देखिले तु युद्ध दिग्विजयी हबु ना से आश्चर्य जिनस कौन माँ तुम किए आस कहीं आस कौपी आस मत कह ये बुढ़ीटी बुढ़ीटी कहला माँ मु किए से मु बाप किए से मुबी बुढ़ीटी थर थर होते ना किए से मुबी तु आश्चर्य जिनस देखिले मुझे आसबी रजा पहांत सका अश्वरे दात घोषुले गोटे बानर टीए एबाटे वृक्ष से बाटे वृक्ष मझे नदी अच्छी बानर टीए एबाट वृक्ष आरपट वृक्ष को नटे ही मझीर रिटर्न पड़ेगा रिटर्न जो पड़ेगा रजा गोटे आश्चर्य से देखिले पुणी कौन है ना बुढ़ीटी तासी दिन सका पुणी आस पचारा बाप आउ ठाकुराणी की देखिलु गोटे आश्चर्य से देखिलु कौन ना हाँ देखिली मौसी देखिली गोटे बानर टीए एबाट वृक्ष से बाट वृक्ष को डेही अधारू पड़ेगा ना ना आश्चर्य देखल ना किए से तू कह रजा पचारे बुढ़ी की तू किए से कह ना मु कहनी तू आउ टे आगे जामुगंड मेड़े खिलामंड ठाकुराणी अच्छा मत नबु षोल पूजा से दबु षोल पूजा दबु तार युद्ध दिग्विजयी हबु रजा कहे हाँ मुझ पूजा देवी ना मुझी जदि गोटे पाहुंड के गोटे बदा खाई जी गोटे पाहुंड के गोटे बदा खाई जी एक बार दिन पाटा मैंने आसी काठी मंडन करते द्वितीय आशा दिने थो एक बार हुए काठी मंडनी करूँ काठी मंडनी कर पंचामृत हो माघ स्नान पाटदा मैंने आसवे षोल जन लुगा पिंधे एवं ठाकुराणी की नहीं जी रजापुर पंचामृत हूँ माघ स्नान हूँ षोल जन लुगा पिंधे ठाकुराणी की आने जाती सेठी तीन मूर्ति था बुढ़ा बुढ़ी एवं पुह बो पुह बो मझे था बुढ़ा बुढ़ी दीपट सैड्रे था एवं रजा घर अलैज गुजराती लवंग जैफल आम जमी वरण करे निमंत्रण करे रजा घर से सब सब जाए एक बार दिन सब षोल जन काठिया षोल जन काठिया नहीं जाती था सेठी जानी थाए मंगलचंडिया और जानी सेठी था ठाकुराणी पीठ रू पूजा अर्चना खूब जोर चले द्वितीय आशा दिन द्वितीयाशा दिन पूजा अर्चना चली मंदिर भितर को काठी प्रवेश होती जानी जानी उभा हो अलीज गुजराती लवंग जैफल इत्यादि जहाँ सब जाए रजा घर आम जमी वरण करुच्चे अतिथि की सेमती ठाकुराणी वरण विभिन्न प्रकार सब जाए अलीज गुजराती लवंग जैफल और मठा जाए जानी कौन कै तार से हाथ को काटी तार से पुंजी गोड़ से पुंजी दे थाए ठाकुराणी की ठाकुराणी आविर्भाव हो तेणु ठाकुराणी आविर्भाव हो आपे काठी आज्ञा बल खसती जो सी तापर जानी उभा हुए उभा कि कहे ना मुझ बुढ़ा बुढ़ी जाऊँगी कि पुह बो जामर बुढ़ा बुढ़ी आसिले वर्षा भल हुए चाषी मानक आज पर्यटन दृढ़ विश्वास और फसल भल हुए गुप्त सिंह आसिले ओडिशा नौक दुर्भिक्ष गुप्त मरुड़ी पड़े और बुढ़ा बुढ़ी आसिले भल तेणु माँ भारी प्रत्यक्ष ठाकुराणी रणपुर राजबाटी विषय आज भिडे बास ये एठार जो आम खिलामुंडा ठाकुर पाखे जो थे पूजारी भाईना से पूरा पूरा डिटेल जो तथ्य देदे ये जो राजबाटी विषय में माँ का विषय में सो आशा कर आज जो रणपुर राजबाटी विषय जो भिडियो था आपको बहुत भल लगी आदि आपको बहुत भल लगी भिडियो लाइक करेंगे आ कमेंट्स करेंगे भिडियो केमी लगेगा आदि आप प्रथम थर पर ये चैनल को आसी प्लीज ये चैनल को टे सब्सक्राइब करदे आ बेल आइकन अच्छी टी अन करदे जहाद्वारा आगको मोर जो नुआ नुआ भिड आसो से भिड आपखे बहुत जल्दी पहुँच बहुत जल्दी मुझे गोटे नुआ भिड सहित आपना करें आपंक जत्न निपार जत्न नि बहुत जल्दी आम आउ गोटे नुआ भिड सहित मिसा से पर्यटन बाय बाय टेक् केयर।